तो हेलो गाइस, आप लोग कैसे हो। तो कल हम डेरा बस्सी से आ रहे थे तो हमारा HF डिलेक्स का हमारा पीछे टायर फट गया था। तो आज इसमें हम डलवाएंगे 110 नंबर का टायर। तो गाइस आ जाओ, चलते हैं। हाँ जी, तो पहुंच गए हैं हम शॉप पे और हम यहाँ देख रहे हैं टायर्स कि कितनी वैरायटीज़ है। एक बार आप चेक करो। तो अभी हमारा ये व्हील ओपन हो रहा है। ये जो टायर पड़ा है अप्रॉक्स 1700 का पड़ा है हमें ये। तो फ्रेंड्स, ये शुरू हो गया ओपन होना। फ्रेंड्स, फाइनली टायर रेडी हो गया है और अब इसे बाइक पे इंस्टॉल कर रहे हैं और चेक करिए फाइनली कैसे दिख रहा है ये। आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए।